हेलो गाइस, दिस इज योगेश परिहार। आज जो हमारा डिस्कशन का पार्ट रहेगा वो रहेगा ऑस्कल्टेटरी फाइंडिंग्स इन एट्रियल मिक्सोमा एंड ट्यूबरकुलर पेरिकार्डाइटिस। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा ये टॉपिक। डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं एट्रियल मिक्सोमा से। नाम से हमें पता चल रहा है एक ट्यूमर है ये, जो कि एट्रिया में प्रेजेंट है। एट्रियल मिक्सोमा होता है वो होता है मोस्ट कॉमन प्राइमरी बिनाइन ट्यूमर, है ना। ये ट्यूमर बिनाइन है ना, ध्यान रखना हमको, ये बिनाइन ट्यूमर है, मैलिग्नेंट नहीं है। ठीक है, मैलिग्नेंट वो जो कि एक जगह से दूसरी जगह स्प्रेड कर जाती है, बिनाइन एक ही जगह पर रहती है। एट्रियल मिक्सोमा एक पेडंकुलेटेड ट्यूमर है। पेडंकुलेटेड ट्यूमर का क्या मतलब होता है यहाँ पर? पेडंकल यानी कि एक स्टॉक, ट्यूमर यानी कि स्वेलिंग। यहाँ पर एक स्वेलिंग हमको दिख रही है, ट्यूमर दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है। और एक स्टॉक जो कि कहाँ पर प्रेजेंट है, ये अटैच कहाँ पर? इंटर एट्रियल सेप्टम पर, ठीक है। ये जो येलो से मैंने शो कर रखा है यहाँ पर वो है इंटर एट्रियल सेप्टम। राइट साइड में तो नॉर्मली वेंट्रिकल में ब्लड फिल होता रहेगा, बट लेफ्ट साइड में ऐसा नहीं है। जब पल्मनरी वेन से ऑक्सीनेटेड ब्लड लेफ्ट एट्रिया में आएगा, वो ब्लड हिट कहाँ करेगा? ट्यूमर को, है ना। ये पल्मनरी वेन है, ये लेफ्ट एट्रिया है और ये ट्यूमर है। जैसे ब्लड यहाँ पर आया लेफ्ट एट्रिया में, वो ट्यूमर को हिट करेगा। ट्यूमर है वो स्विंग करने लगेगी पेंडुलम की तरह। यही ट्यूमर फिर हिट करेगी किसको? मिट्रल वॉल को। यहाँ पर अपन एक टर्म का यूज करा है, ऑलरेडी ओपन मिट्रल वॉल। ऑलरेडी ओपन मिट्रल वॉल यानी कि आफ्टर ओपनिंग स्नेप। अपन ने इसके पहले वाले वीडियो में देखा था ओपनिंग स्नेप हमें कब सुनाई देता है? जब मिट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल ओपन होते हैं, तब हमें जो साउंड सुनाई देता है वो होता है ओपनिंग स्नेप। इस केस में जब ट्यूमर हिट करेगा किसे? मिट्रल वॉल को, तब जो साउंड हमें सुनाई देगा वो होगा ट्यूमर प्लॉप साउंड। पल्मोनरी वेन से डायरेक्ट आया लेफ्ट एट्रिया में ब्लड, वो हिट करेगा किसको? ट्यूमर को। ट्यूमर स्विंग करने लगेगी, स्विंग करते करते ये टकरा जाएगी कहाँ पर? मिट्रल वॉल पर। और जो ऑस्कल्टेटरी फाइंडिंग हमको मिलेगी वो रहेगी ट्यूमर प्लॉप साउंड। ट्यूमर प्लॉप साउंड अगर हमें सुनाई देता है तो वो क्या रिप्रेजेंट करता है? ये रिप्रेजेंट करता है जो कि मास ओरिजिनेट हो रहा है कहाँ से? इंटर एट्रियल सेप्टम से। हमने देखा था यहाँ पर इंटर एट्रियल सेप्टम यानी कि दोनों एट्रिया के बीच में क्या है? सेप्टम है, और वहीं से ट्यूमर ओरिजिनेट हो रही है ना। ये फ्लोट करती है लेफ्ट एट्रिया में, ये राइट एट्रिया में भी हो सकती है, ठीक है। पर ये मोस्ट कॉमनली कहाँ होती है? यूजुअली लेफ्ट एट्रिया में ही होती है। तब जो हमें साउंड सुनने को मिलता है वो रहता है ट्यूमर प्लॉप साउंड। ट्यूमर प्लॉप साउंड एक लो पिच हार्ड साउंड है, हमने इसके पहले वाले वीडियो में भी देखा था। ये लो पिच साउंड सिर्फ 3 होते हैं, S3, S4 और ट्यूमर प्लॉप साउंड। बाकी जितने भी साउंड होंगे वो होंगे हाई पिच हार्ड साउंड। जो लो पिच हार्ड साउंड रहते हैं उन्हें हम बेल पार्ट से सुनते हैं। जो हाई पिच हार्ड साउंड होते हैं उनको हम डायफ्राम यानी कि जो बड़ा वाला आगे वाला पार्ट रहता है उससे हम सुनते हैं। बेल पार्ट यानी कि छोटा पीछे वाला पार्ट, डायफ्राम यानी कि बड़ा वाला आगे वाला पार्ट। अगर अपन क्लिनिकल फीचर्स की बात करें, कंप्लेन है वो बहुत जल्दी टायर्ड हो जाती है जब भी वो काम करती है, कि इफर्ट इंटॉलरेंस देखा गया है। वो क्यों होता है? क्योंकि लेफ्ट एट्रिया से लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड कम जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ट्यूमर प्रेजेंट है जो कि उसका रास्ता रोकेगी। जो सरफेस एरिया होता है इसका 4 to 6 स्क्वायर सेंटीमीटर होता है मिट्रल वॉल का, जो कि अब कम हो जाता है यहाँ पर। उसी कारण से ब्लड लेफ्ट एट्रिया से लेफ्ट वेंट्रिकल में कम जाएगा। 1 से 2 महीने बाद पेशेंट की और ज़्यादा प्रॉब्लम से बढ़ सकती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर ट्यूमर की साइज इंक्रीज कर जाएगी। जब यहाँ पर ट्यूमर की साइज इंक्रीज करेगी तो जो नॉर्मल सरफेस एरिया रहता है मिट्रल वॉल का वो रहता है 4 to 6 स्क्वायर सेंटीमीटर। बट यहाँ पर ट्यूमर के कारण जो उसका ओपनिंग है वो नैरो हो जाएगी, जिसके कारण कि लेफ्ट एट्रिया से लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड कम जाएगा और यहाँ पर लेफ्ट एट्रिया में कंजेशन हमको देखने को मिलेगा पेशेंट में। लेफ्ट एट्रिया के साथ में हमको पल्मोनरी वीनस सर्किट में भी हमको कंजेशन देखने को मिलेगा यहाँ पर, जिसमें कि पेशेंट में पल्मोनरी एडिमा के मैनिफेस्टेशंस हो सकते हैं, लाइक ब्रेथलेसनेस, डिस्पनिया, कंजेशन इंक्रीज ऑन सीटिंग और कंजेशन डिक्रीज ऑन सुपाइन पोजीशन। यहाँ पर पेशेंट जब सिटिंग पोजीशन में रहता है तो कंजेशन क्यों इंक्रीज होता है उसको हम जान लेते हैं। यहाँ पर जब पेशेंट सिटिंग पोजीशन में होता है, जब ट्यूमर पर ग्रेविटी का इफेक्ट पड़ता है और वो फॉल डाउन कर जाता है कहाँ पर? मिट्रल वॉल पर, जिसमें कि पेशेंट में हमको कंजेशन देखने को मिलता है। अगर अपन सुपाइन पोजीशन की बात करें जिसमें ग्रेविटी का इफेक्ट ट्यूमर पर बिल्कुल ही कैंसिल हो जाता है, यानी कि ट्यूमर पर जो ग्रेविटी का इफेक्ट रहेगा वो 0 रहेगा, जिसमें कि हम कंजेशन डिक्रीज होता हुआ दिखेगा। अब हम एग्जामिनेशन की बात कर लेते हैं। तो एग्जामिनेशन पे हमको ट्यूमर प्लॉप साउंड सुनने को मिला जो कि लो पिच हार्ड साउंड है, जो कि हम बेल पार्ट से सुन सकते हैं। साथ ही में हमको मिड डायस्टोलिक मरमर सुनने को मिल सकती है या फिर लेट डायस्टोलिक मरमर, इसलिए हमने इसको बोला मिड टू लेट डायस्टोलिक मरमर। इस केस में जो ओपनिंग रहेगी वो स्मॉल होगी, जिस कारण से टर्बुलेंस प्रोड्यूस होगा और जो हमको साउंड सुनाई देगा वो होगा मरमर। साथ ही में पेशेंट को सांस लेने में प्रॉब्लम है, इसलिए हमको लंग्स का ऑस्कल्टेशन भी करना है। लंग्स का ऑस्कल्टेशन में हमको फाइंडिंग मिली है क्रिपिटेशन या फिर क्रैकल्स साउंड हमको देखने को मिला है, जो कि लंग्स के बेसल पार्ट में स्टार्ट होता है, जिसका ओरिजिन होता है बेसल पार्ट से, और वो फिर बायलेटरली हमको सुनने को मिलेगा। वो इंडिकेट करता है फ्लूइड इन लंग्स, जिसको हमने बोला है पल्मोनरी एडिमा।
इन्वेस्टिगेशन में हम देखेंगे, इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस हमारे पास रहेगी इस पेशेंट के लिए, एट्रियल मिक्सोमा के पेशेंट के लिए, ट्रांस इसोफेजियल इकोकार्डियोग्राफी। यहाँ पर ट्रांस इसोफेजियल इकोकार्डियोग्राफी एट्रियल एबनॉर्मलिटी में कराएंगे। वहीं पर अगर वेंट्रिकल एबनॉर्मलिटी है तो हम वहाँ पर ट्रांस थोरेसिक इकोकार्डियोग्राफी कराएंगे। ट्रीटमेंट में हम पेशेंट को डायरेटिक्स देंगे जिससे कि पल्मोनरी एडिमा के जो कंपोनेंट या फिर कंजेशन है वो कम हो सके। पर हम पेशेंट को रिफर कर देंगे CTVS यानी कार्डियोवास्कुलर थोरेसिक सर्जरी के लिए, यानी कि सर्जरी करके ट्यूमर को निकाला जाएगा। इसी में हमको गुड प्रोग्नोसिस मिलता है इफ सर्जरी डन ऑन टाइम। यहाँ पे हमको कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिल सकते हैं, वो हो सकते हैं ट्रांस इश्केमिक अटैक, जिसमें कि ट्यूमर एम्बुलाइज कर जाएगी और वो प्रोड्यूस करेगा TIA लाइक सिम्टम्स। एज ट्यूमर कैन कॉज क्लॉट फॉर्मेशन दैट कैन बी एम्बुलाइज। अगर अपन डिफरेंशियली डायग्नोसिस की बात करें, यानी कि पेपिलरी इलास्टोमा को हम एट्रियल मिक्सोमा से अगर कंपेयर करें तो हमने देखा था एट्रियल मिक्सोमा जो है वो है इंटर एट्रियल सेप्टम से ओरिजिनेट होता है। यहीं पर जो ट्यूमर होगी वो कहाँ से ओरिजिनेट होगी, वॉल लीफलेट से। जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, जो ये लीफलेट है वॉल की, मिट्रल वॉल की लीफलेट है, उससे ओरिजिन हो रहा है ट्यूमर। एट्रियल मिक्सोमा के केस में हम पेशेंट को रिफर कर देते हैं CTVS में। यहाँ पर कोई सर्जरिकल रिपेयर नहीं होता है, क्यों, इनके सर्जरी परफॉर्म की गई ट्यूमर को बाहर निकालने के लिए इससे पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है मिट्रल वॉल को डैमेज होने की। इसी कारण से जो बेस्ट ट्रीटमेंट रहता है इसमें वो रहता है प्रोस्टेटिक वॉल रिप्लेसमेंट। उसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जान लेते हैं। हमने देखा यहाँ पे मोस्ट कॉमन प्राइमरी बिनाइन ट्यूमर कौन सी होती है, वो होती है एट्रियल मिक्सोमा, जिसके बारे में अपन ने जाना, जो कि इंटर एट्रियल सेप्टम से ओरिजिनेट होती है। इसमें कि हमको पल्मोनरी कंजेशन हमको देखने को मिलता है, पल्मोनरी एडिमा देखने को मिलता है, ब्रेथलेसनेस, प्लेटिपनिया, इस तरह की कंप्लेंट्स हमको देखने को मिलती है एट्रियल मिक्सोमा के पेशेंट। वहीं पर देखा जाए मोस्ट कॉमन प्राइमरी मैलिग्नेंट ट्यूमर कौन से होते हैं, अगर अपन एडल्ट्स की बात की जाए तो एंजियोसार्कोमा और चिल्ड्रन की बात की जाए तो रेब्डोमायोसार्कोमा। अब हम बात करेंगे एक ऐसे पेशेंट के बारे में जिसको एक्स्ट्रा पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस है। एक्स्ट्रा पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस के पेशेंट का जो मोस्ट कॉमन प्रेजेंटेशन रहेगा वो रहेगा सर्वाइकल लिम्फेडेनोपैथी। इसमें सर्वाइकल लिम्फ नोड का साइज बढ़ने लगता है एज बैक्टीरिया गेट एक्यूमुलेटेड इन टॉन्सिल्स एंड इट मे लीड टू कोल्ड एब्सेस फॉर्मेशन। क्लिनिकल फीचर की अगर अपन बात करें पेशेंट की, इसमें हमको चेस्ट पेन देखने को मिल सकता है एट रेस्ट ड्यू टू इन्वॉल्वमेंट ऑफ पेरिकार्डियम एंड लीड टू इन्वॉल्वमेंट ऑफ फ्रेनिक नर्व। फ्रेनिक नर्व का ओरिजिन C3 to C5 होता है, वहीं पर ये सप्लाई करती है डायफ्राम को। फ्रेनिक नर्व इंस्पिरेशन में हेल्प करती है। ये हार्ट लंग्स से होते हुए कहाँ जाती है, डायफ्राम तक जाती है। ठीक है, ये डायफ्राम को सप्लाई करती है। वहीं पर पेशेंट की कंप्लेन हो सकती है नाइट स्वेट्स की, लो ग्रेड फीवर हो सकता है इवनिंग में। वहीं पर इनवॉलेंट्री वेट लॉस हो सकता है। वेट लॉस की डेफिनेशन क्या है, 5% वेट लॉस ओवर 6 मंथ और 10 pounds। ऑन एग्जामिनेशन देयर इज अ पेरिकार्डियल फ्रिक्शन रब विच इज ड्यू टू इन्फ्लेमेशन इन आउटर मोस्ट लेयर ऑफ द हार्ट विद सीरो फाइब्रस एक्सुडेट। अपन पेरिकार्डियल फ्रिक्शन रब को प्लूरल रब से अपन डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं बाय होल्डिंग ब्रीथ। अगर प्लूरल रब है तो हमें सिर्फ वो इंस्पिरेशन के टाइम पे सुनाई देगी, और जब पेशेंट अपनी ब्रीथ को होल्ड करता है तब वो साउंड नहीं होता है, यानी कि एब्सेंट होता है। तो ब्रीथ होल्ड करने के बाद भी, यानी कि सांस रोकने के बाद भी अगर साउंड परसिस्ट कर गया, यानी कि वो साउंड कहाँ से आ रहा है, लंग्स से नहीं आ रहा है, वो आ रहा है हार्ट से, यानी कि उसको हम बोलेंगे पेरिकार्डियल रब। दोनों को डिफ्रेंशिएट करने का सबसे बेस्ट तरीका है होल्डिंग ब्रीथ। इन्वेस्टिगेशन में हम देखेंगे ECG। सबसे पहले हम ECG में ये देखेंगे ST एलिवेशन है सभी लीड्स में। यहाँ पर 12 में से 11 लीड्स में ST एलिवेशन हमको देखने को मिलेगा, सिर्फ एक लीड को छोड़ करके, वो होगी AVR। नॉर्मल पर्सन में P एंड T वेव हमेशा अपसाइड डाउन होती है। इन केस ऑफ ट्यूबरकुलर पेरिकार्डाइटिस एंड मायोकार्डियल इन्फेक्शन हमको ST एलिवेशन देखने को मिलेगा। पर हमें अगर इन दोनों को डिफरेंशिएट करना है तो हमें देखना पड़ेगा उसकी कॉन्वेक्सिटी और कॉन्केविटी। ट्यूबरकुलर पेरिकार्डाइटिस में कॉन्केव अपवर्ड है, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, और मायोकार्डियल इन्फेक्शन में कॉन्वेक्स अपवर्ड हमको मिलेगा। जो ST एलिवेशन रहेगा वो रहेगा कॉन्वेक्स अपवर्ड। ट्यूबरकुलर पेरिकार्डाइटिस में कॉन्केव अपवर्ड देखने को मिलेगा। अगर हम ट्यूबरकुलर पेरिकार्डाइटिस में AVR लीड की बात करें, जिसमें कि हमको P, T और ST एलिवेशन ना देखते हुए हमको सब डाउनवर्ड्स मिल रहे हैं। P डाउनवर्ड्स है, T डाउनवर्ड्स और ST एलिवेशन की जगह ST डिप्रेशन देखने को मिलेगा। हम पेशेंट का इको करवा सकते हैं, जिसमें हम देख सकते हैं पेरिकार्डियल इफ्यूजन। इफ्यूजन यानी कि किसी फ्लूइड का बढ़ जाना। नॉर्मल फ्लूइड कितना होता है पेरिकार्डियल फ्लूइड, वो होता है 20 to 50 ml। उसका काम होता है लुब्रिकेशन का, बट यहाँ पर इन्फ्लेमेशन के कारण 50 ml से ज़्यादा हो जाएगा पेरिकार्डियल फ्लूइड। हम PCR बेस्ड CBNet या फिर जिन एक्सपर्ट, दोनों एक ही नाम है, करवा सकते हैं, जो कि हम बॉडी के किसी भी फ्लूइड में करवा सकते हैं, और हम करवाएंगे पेरिकार्डियल फ्लूइड्स के लिए। अब इसमें हम ट्रीटमेंट की बात करें तो ट्रीटमेंट रहेगा एंटी ट्यूबरकुलर थेरेपी, जो कि 6 महीने के लिए रहेगी, जिससे कि पेशेंट में TB के सिम्टम्स पूरे रिजॉल्व होने लगेंगे। बट उसके चलते एक कॉम्प्लिकेशन हमको देखने को मिल सकती है, वो रहेगी कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस। इस केस में एक सेल लाइक कैल्सिफिकेशन, जो कि हमको आउटर मोस्ट लेयर पर, यानी कि वेंट्रिकल की वॉल के बाहर हमको देखने को मिल सकता है। ये जिससे कि कंप्लायंस, जिससे कि लिमिट कर सकता है फीलिंग ऑफ हार्ट फ्रॉम द आउटसाइड, यानी कि जो वेंट्रिकुलर की फिलिंग कैपेसिटी है वो कम कर देगा।
नॉर्मली क्या होता है, हार्ट में ब्लड आता है एट्रिया टू वेंट्रिकल। यहाँ पर जब ब्लड आएगा एट्रिया से वेंट्रिकल में तो हार्ट हमारा डायलेट कर जाएगा। जैसे हमें पता है एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम कितना होता है 130 ml। जब 130 ml वेंट्रिकल्स में आएगा तो ऑब्वियसली बात है वेंट्रिकल्स डायलेट करना स्टार्ट करेंगे। बट इस केस में जब भी ब्लड आएगा तो वो वापस रिबाउंड कर जाएगा, क्योंकि बाहर तो एक कैल्सिफिकेशन है, किसका एक्सेल लाइक कैल्सिफिकेशन है यहाँ पर, इसलिए वो पूरी तरह से डायलेट नहीं कर पाएगा। इस कंडीशन को हमने बोला कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस, वेंट्रिकल्स नॉट डायलेटेड ड्यू टू कैल्सिफिकेशन। इसे हम बोल सकते हैं नॉन कंप्लायंस वेंट्रिकल, रिजिड वेंट्रिकल्स और स्टिफ वेंट्रिकल ऑल्सो। यहाँ पर जितना ब्लड वेंट्रिकल्स में आना चाहिए उतना नहीं आ पाएगा, क्योंकि यहाँ पर वेंट्रिकल्स डायलेट ही नहीं हो पाएंगे बिकॉज ऑफ कैल्सिफिकेशन। So it will create turbulence during the diastole when blood strike calcified ventricles. इस केस में हमें ऑस्कल्टेटरी फाइंडिंग्स मिलती है पेरिकार्डियल शॉक, पेरिकार्डियल शडर और पेरिकार्डियल नॉक, जो कि हमको सुनाई देती है आफ्टर ओपनिंग स्नैप। ओपनिंग स्नैप यानी कि जब ट्राइकस्पिड मिट्रल वॉल्व दोनों ओपन हो जाते हैं उसके बाद। ओपनिंग स्नैप हमें तभी सुनाई देती है जब मिट्रल और ट्राइकस्पिड वॉल्व ओपन होते हैं। उसी के बाद हमको क्या सुनाई देगी, पेरिकार्डियल शॉक, पेरिकार्डियल शडर या फिर पेरिकार्डियल नॉक। हाई पिच हार्ट साउंड होते हैं जो कि हमको डायफ्राम पार्ट से सुनने को मिलते हैं। इट में मिमिक थर्ड हार्ट साउंड। क्यों, हम यहाँ पर समझ सकते हैं इसको। ओपनिंग स्नैप के बाद S3 आता है और S3 के टाइम पे ही हमको पेरिकार्डियल शडर सुनने को मिलता है, जो कि कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस में हमको देखने को मिलेगा। अगर हमें डिफ्रेंशिएट करना है S3 और पेरिकार्डियल शडर को, हम उसे इजीली डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। क्यों, क्योंकि S3 हार्ट साउंड होता है वो होता है लो पिच हार्ट साउंड, और पेरिकार्डियल शडर या फिर शॉक हाई पिच हार्ट साउंड। हार्ट साउंड को अपन फाइनली एक बार देख लेते हैं। इसमें S1 के बाद हमको इजेक्शन क्लिक देखने को मिल रहा था, उसके बाद S2 के बाद ओपनिंग स्नैप। दोनों की रीजन हमको पता है, इसके पहले वाले वीडियो में हमने इसको डिस्कस करा है। उसके बाद ओपनिंग स्नैप के बाद हमको ट्यूमर प्लोप साउंड सुनने को मिला था, वो मिलता है एट्रियल मिक्सोमा में। S3 हार्ट साउंड को मिमिक कर सकता है, फिर उसके करस्पॉन्ड हो सकता है पेरिकार्डियल शडर, जो कि हमको देखने को मिलता है कंस्ट्रक्टिव पेरिकार्डाइटिस में। उसके बाद S4 और उसके बाद वापस साइकिल इसी तरह चलते रहे। ध्यान रखिएगा ये नॉर्मल साउंड्स नहीं है, ट्यूमर प्लोप साउंड, पेरिकार्डियल शडर, ये नॉर्मल साउंड नहीं है। ये पैथोलॉजिकली अगर कोई भी एबनॉर्मलिटी है हार्ट में उस टाइम हमको सुनने को मिलता है। थैंक यू सो मच गाइस, आपने मुझे पेशेंसफुली यहाँ तक सुना। नेक्स्ट वीडियो रहेगा हमारा सेकंड हार्ट साउंड पर, एओर्टिक स्टेनोसिस और डक्टस आर्टेरियोसिस पर। आप हैंड रिटन नोट्स के लिए हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि टेलीग्राम पर है, मेडिसिन एनर्जी। आप हमारे इंस्टा पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को पहुंचाएं। थैंक यू सो मच, और आपके सजेशन आप मुझे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं।